ठीक है, चलो अभी भी लोग ऐड हो रहे हैं। कल तकरीबन लास्ट में 90 या 95% थे, 90 के ऊपर थे मतलब। आज अभी भी 54-55 लोग आए हैं, बाकी अभी नहीं आए हैं, कोई बात नहीं। जैसे जैसे आएंगे उनको हम ऐड करते जाएंगे, क्योंकि अगर लेट करेंगे, ऐसा टाइम वेस्ट करेंगे तो मज़ा नहीं आएगा। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, आप सब लोग रेडी हो? कोई एक जन माइक ऑन करके बता दीजिए मुझे, आवाज़ वगैरह मेरा सब सही है ना? प्रॉपर आ रहा रेडी है सर, भैया, रेडी। प्रॉपर। ओके, थैंक यू, थैंक यू। क्लियर है सर, बिल्कुल। ठीक है, चलो। तो लास्ट में जो हमारी मीटिंग जो थी वो यहाँ पे क्रिस्टल पे आकर अटक गई थी, क्योंकि वहाँ पे हमारा टाइम पीरियड जो है वो ख़त्म हो गया था। ठीक है, तो आज हम यहीं से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हमने देखा कि पावर आईसी के अंदर हमने इसके कुछ पार्ट देखे। हालांकि ये U1100 ये इस आईसी का पार्ट नंबर है U1100, और ये हम देख रहे हैं बी, जो कि इसकी कंट्रोलिंग सर्किट है। तो शायद यहाँ पे कहीं पे लिखा होगा, देखिए यहाँ पे ये लिखा हुआ है PM8953 कंट्रोल इंटरफेस, यानी कि ये एक तरह का कंट्रोल सर्किट है। पावर आईसी जब भी हम लोग स्कीमेटिक के अंदर देखते हैं तो उसके कई सारे पार्ट होते हैं, जिसके अंदर उसका जो मेन पार्ट होता है वो बक सप्लाई होती है, और दूसरा जो पार्ट होता है वो उसकी एलडीओ सप्लाई होती है, जो कि हमें उसकी खास ज़रूरत होती है। ऐसे दो पार्ट जो है, पहले वो है, और तीसरा पार्ट जो है इसका कंट्रोलिंग सर्किट है। यानी कि कंट्रोलिंग सर्किट का भी इतना महत्व है कि इसको आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। अगर आपकी कंट्रोलिंग सर्किट में भी कहीं गड़बड़ होगी तो ऐसी कंडीशन में आपका फ़ोन जो है बूट अप नहीं ले पाएगा। ठीक है, तो हमने कल कुछ बातें करी थी कि एक तो इस कंट्रोलिंग सर्किट को वर्क करने के लिए एक वीपीएच पावर जो है वो यहाँ पे दिया गया है, और जिसके अंदर हम देखें तो एक ये वीपीएच पावर जो है वो कंपलसरी मिलना ज़रूरी है, रिक्वायरमेंट है। और फिर हम बात कर रहे थे क्रिस्टल की, और उसी में हमारी जो है वो लिंक यहाँ पे ख़त्म हो गई। कीपैड पावर के बारे में हमने देखा था, और पीओएन जो हमारा ट्रिगर है वो हमने चार्जिंग सेक्शन के अंदर हम ऑलरेडी देख चुके हैं। पावर ऑन रीसेट, पावर ऑन होल्ड, ये सारी चीज़ें जो है ये हमने देखी है, क्योंकि ये वाला जो है पावर ऑन रीसेट है वो PMI 8952 के लिए पावर ऑन होल्ड भी बनता है। तो ये सारी चीज़ें बहरहाल हम लोग देख चुके हैं। ठीक है, अब हम बात कर रहे थे क्रिस्टल की, तो किसी ने मुझे पूछा था, शायद अरूप भाई ने पूछा था, ये क्रिस्टल के जो फंक्शन है, यानी कि जो उसकी लाइनिंग है वो समझ में नहीं आती है। एक्चुअल के अंदर क्या होता है कि पावर आईसी जो आप यहाँ पे मस्ट इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पे देखोगे आप तो लिखा हुआ है PM8953 कंट्रोल इंटरफेस, यानी कि ये सारी जो है वो कंट्रोल सर्किट है। तो इतनी सर्किट जो है वो हमारे फ़ोन को बूटअप करने के लिए ज़रूरी होती है। सबसे पहली रिक्वायरमेंट है हमारी बक सप्लाई की, दूसरी है हमारी एलडीओ सप्लाई की, और तीसरी जो है हमारी कंट्रोलिंग सर्किट। ये तीनों चीज़ें जब कंप्लीटली वर्क करेगी तब जाके आपका फ़ोन जो है वो बूटअप लेगा। अगर इसमें से कोई भी चीज़ में अगर दिक्कत रहेगी तो आपका फ़ोन जो है वो बूटअप नहीं ले पाएगा। तो इतनी चीज़ें यहाँ पे है। अब इसके बारे में अगर किसी का कोई क्वेश्चन हो, जो मैंने अभी समझाया है उसके बारे में, अगर इसके रिलेटेड किसी का कोई क्वेश्चन हो तो कर सकते हैं। वीडीडी मेमोरी ये वाली भी है, तो कहने का मतलब कि ये सारी वीडीडी मेमोरी सप्लाई है वो 3 जगह पे गई है। कई बार हम क्या करते हैं, एक जगह पे चेक कर लिया और हम समझते हैं कि सीपीयू को वीडीडी मेमोरी मिल गया, लेकिन वीडीडी मेमोरी यहाँ पे भी मिल रहा है, यहाँ पे भी मिल रहा है, यानी कि 3 जगह से इसको वीडीडी मेमोरी मिल रहा है। इसके अलावा तो मैंने लास्ट वीडियो के अंदर आपको बताया था कि क्वालकॉम की जो बूट सीक्वेंस होती है। सर आपने जो स्कीमेटिक्स लॉन्च किया उसमें डेटा शीट आता है? कुछ कुछ डाली है मैंने, कुछ कुछ डाली है, सब नहीं है लेकिन कुछ कुछ डाली है। एक्चुअल में क्या है कि ज़्यादातर ठीक है डाटा शीटें जो है वो कहीं पे अवेलेबल नहीं है। कुछ कुछ चाइनीज वेबसाइट है जहाँ पे आपको डाटा शीट जो है वो मिल जाती है, लेकिन वो भी ज़्यादातर पुराने फ़ोन की है। MTK का एक बूट सीक्वेंस मैंने वीडियो के अंदर डाला हुआ है, जो हमारा डायरेक्ट सेक्शन वाला वीडियो है, उसमें लास्ट वीडियो में मैंने MTK का बूट सीक्वेंस डाला हुआ है, और वो एक पुराने मॉडल का था। और ये भी है 6357 का है, 6357 CRV का नहीं है। लेकिन हम इसका बेसिक फंडामेंटल अगर समझ लेंगे तो एक चीज़ हमने देखी थी जब हमने चार्जिंग सेक्शन को समझा था, तब मैंने आपको दिखाया था कि आज से 10 साल पहले के जो फ़ोन थे ना, उसके अंदर भी MTK वही VCDT और ये सप्लाई यूज़ करता था, आज की डेट में भी यही करता है। यानी कि हाँ सर, जनरली कंपनी जो है वो आपने बताया सर, जी, जी, जी। तो ये सारी चीज़ें जो आपने है बताया एमडी के में सेम है। जी,
तो कहने का मतलब कि कंपनी जो है वो अपनी ज़्यादातर जो सिस्टम है उसको ज़्यादातर चेंज नहीं करता है, उसी सिस्टम से चलता है। और अगर बूट सीक्वेंस के अंदर हम देखें, तो बूट सीक्वेंस के अंदर भी क्या होता है कि भई क्वालकॉम के अंदर जैसे मैंने बताया कि ट्रिगर वाइज़ होता है, वैसे ही जैसे आप काम करते हैं सर, वो सब सेट लेके दिखा देंगे तो अच्छा हो। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम लोग इसके बारे में करेंगे, मैंने इलियास भाई से बात भी की है और हम लोग आप जो तरीका बताए ना सर, वही तरीका से हम काम करते हैं। मैं पहला पुराना तरीका भूल गया। चलो अच्छा है। आपका जो तरीका है फिर बिल्कुल हम कोशिश करते हैं, नहीं भी बनता है, देरी होता है एक फोन बनाने में 2 दिन, जी, जी। फिर भी हम वही तरीका अपनाते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। रिज़ल्ट मिलता है कि नहीं मिलता है, वो मेन चीज़ है। रिज़ल्ट हमको मिलना चाहिए मतलब मिलता है, बढ़िया रिजल्ट मिलता है सर। सर पहले तो कोई रिजल्ट नहीं मिलता था, अभी बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलता है। हेलो सर। हाँ, बोलिए देवव्रत जी। सर वो क्लास का अभी टाइम का क्या रहेगा, एक फिक्स टाइम होता ना तो पहले से प्रिपेयर रह सकते देखो थे। उसमें क्या है कि हमारा जब भी टाइम रहेगा 9:30 का ही रहेगा, क्योंकि मैंने आप लोगों को बोला था कि आप पर्सनली मैसेज करना। कुछ लोगों ने मुझे मैसेज किया कि 9 बजे का टाइम रखो, किसी ने मैसेज किया 10 बजे का रखो, तो मैंने बीच का टाइम निकाला 9:30 बजे। ये 9:30 बजे रखते हैं, यानी हाँ सर, ये उसमें क्या है कि लोग खाना वाना खा के एकदम फ्री होके बैठे होंगे 9:30-10 बजे, तो फिर हम लोग 11 बजे तक भी मीटिंग करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। वो हिसाब से मैंने ये टाइम रखा है। वही ठीक है, 10 बजे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं। सर टाइम सही है। नहीं सर, 9:30 बजे परफेक्ट है सर। 9:30 सही है, हाँ सब सर नौ परफेक्ट है टाइम 9:30 जी का। जी। और देखिए तो कुछ एकदम चीजें, आपका। देखो कुछ चीजें क्या है वैसे तो मेरे को भी तब थोड़ा तकलीफ होता है रात को कि भाई चलो अपने पूरा दिन काम करके शाम को आए हैं, फैमिली के साथ थोड़ा टाइम बिताए, लेकिन फिर भी मैं भी टाइम निकालता हूँ, तो थोड़ा बहुत आपको भी एडजस्ट करना पड़ेगा। हो सकता है आपको आधा घंटा दुकान कभी कभी जल्दी बंद करना पड़े, या हो सकता है कि आपको आप दुकान बंद करके लिस्टर उठा के दें, आपको पता चल जाएगा कि रीडिंग क्या जाती है, तुरंत आपको समझ में आ जाएगी कितनी रीडिंग आई, तो मतलब ये वाले सेक्शन में ही प्रॉब्लम होना चाहिए। ये सारी रीडिंग जो है आपको थोड़ा बहुत अपने खुद से एक्सपेरिमेंट करके बनानी पड़ेगी, तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। हाँ, वो तो सर मैं करता रहता हूँ। जी जी। कभी कोई पॉइंट उठा लिया, फिर लगा दिया, फिर उठा लिया, फिर लगा आप कौन दिया। बोल रहे हैं? आईफोन ऐसे ऐसे लिखा हुआ करता है आपका रहता हूँ। नाम, आपको कौन बोल रहे हैं? मैं सर प्रणाम गुरु जी, मॉर्निंग वाला अरे बाप रे बाप राज वर्मा सर। अच्छा, राज वर्मा जी हाँ जी सर। तो बढ़िया है, बढ़िया है। क्योंकि एक तो मेन दिक्कत ये है कि हम लोग कभी हाँ मिले जी, नहीं है, सिर्फ फोन पे या इसी तरह से बिल्कुल ऑनलाइन बिल्कुल मीटिंग में ही कभी बात हुई है, या कभी कभी फोन पे, बिल्कुल। तो एकदम आवाज से जो बंदे रेगुलर फोन करते हैं ना, वो समझ में आ जाता है कि हाँ जी आप ज्यादातर मैसेज ही करते हो, तो फिर इस हिसाब से कई बार आवाज कैच सर, कभी जहाँ फंसता हूँ तभी फोन करता हूँ मैं नहीं आपको। नहीं, पहले मैं खुद ट्राई करता हूँ, बिल्कुल बिल्कुल। फिर आपकी वीडियो देखता हूँ। अगर कहीं फंस जाता हूँ फिर वीडियो से हल मिल जाता है। कैसा आपका काम कैसा चल रहा है ये बताइए? सर काम बढ़िया सर। पिछले मंथ थोड़ा सा डाउन हो गया था, अब ठीक है सर। हाँ, और कोई बोल रहा है? चलता रहता है सर काम जी, तो। ये मेरा मेरा हाँ सुरेंद्र भाई। सर जी मेरा एक क्वेश्चन था। ये नेटवर्क सेक्शन में जहाँ पर हमारा RF केबल लगता है, B2 बोर्ड से जो आता है एंटीना केबल, जी उसके बाद एक छोटा स्विच और लगा होता है, उसके आगे एक ग्राउंड से कॉइल लगकर डिवाइडर सर्किट सर हाँ, बनी बनी होती है। होती है, रजिस्टर की डिवाइडर सर्किट बनी होती है। बनी और होती वो सर, डिवाइडर उसी सर्किट, डिवाइडर सर्किट से 0.6 वोल्ट CPU हो जाता है, हाँ 0.6 वोल्ट। हाँ, बिल्कुल सही बात, तो सर जी यहाँ से स्लो नेटवर्क की समस्या आ जाती है क्या बिल्कुल आती है। सर? क्योंकि हमने देखा काफी परेशान होने के बाद स्लो नेटवर्क की ऐसी समस्या से ऐसी निकले। सर मुझे ऐसी यकीन नहीं हो रहा था, कंडीशन में, लेकिन सर ऐसी कंडीशन में आप सर्चिंग करोगे तो सारे नेटवर्क दिखाएंगे, लेकिन कोई नेटवर्क सिलेक्ट नहीं होगा। ऐसा सिलेक्ट हो जाता था। लेकिन उसमें क्या है, जहाँ मेरी शॉप है वहां मेरे पास ऑपरेटर बिल्कुल पास में टावर है, तो वहां पर वो सिग्नल होते थे। जब मैं कस्टमर को देता तो वो अपने हाँ, क्षेत्र में पहुंचता तो उसका नेटवर्क वीक खत्म हो सिग्नल भी आ जाता था। सकता है, बिल्कुल बिल्कुल। वे सिग्नल। जी जी। तो सर मुझे वहाँ फाइंड आउट करने पर मिला, स्विच को फाइंड आउट किया तो यहाँ CPU 0.6 नहीं जा रहा, तो वहाँ डिवाइडर सर्किट किसी ने बिगाड़ दिया था उसका। जी जी। तो सर मैंने उसका डिवाइडर सर्किट जब कंप्लीट करके दिया तब वो सही हुआ। हालांकि इससे तो मुझे सर प्रॉब्लम बहुत यही कम आती है, पूछना था। इससे प्रॉब्लम बहुत ही कम आती है। और अगर जी किसी ने छेड़ा हो ना, तो ही वहां पे प्रॉब्लम जी आती है, ज्यादातर वो लाइन में प्रॉब्लम जी बहुत कम छेड़ा आती है। जी छेड़ा ही जी छेड़ा ही हुआ हाँ था। हाँ, किसी ने उसमें जो ग्राउंड के साथ कॉइल लगी होती है उस कॉइल को तोड़ दिया था, जी जी जी। तो डिवाइडर सर्किट ग्राउंड मिल नहीं पा रहा था उसमें।
ठीक है, लेस इसी वजह से उसमें स्लो लेस देन 1 नेटवर्क है। मिनट बाकी है और कोई बंदा। हेलो सर। जी हेलो सर, नमस्कार। नमस्ते, बोलिए। हेलो। हाँ देवव्रत जी बोलिए। हेलो सर। बोलिए, आपकी आवाज आ रही है, हाँ मैं हाँ सुन सर, रहा हूँ। नमस्कार। मैं कलकत्ता से बोल रहा हूँ, हाँ, देवव्रत अधिकारी। जी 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 बोलिए। सर मैं बोल रहा मैं बोल रहा हूँ सर, ये जो अभी जो आपने जो जूम मीटिंग में जो अभी सर्किट के बारे में बताया रहा जी था, जी जी तो हमें लग रहा था कि पहले से एक टॉपिक को आप सेंड मैसेज कर देंगे तो हम क्या है उसमें कुछ सिस्टमेटिक अपना तरीके से देख लेते, जी और उससे कुछ क्वेश्चन आती है तो हम लिख के आपको बताते। जी क्योंकि ऐसा होता है ना, जी बहुत दिन के बाद आपका वॉइस सुनता हूँ तो मन करता है तो सुनते ही